Assalamu alaikum everyone. I hope you all are fine, happy and healthy. You are most welcome to this channel, Online Lectures for BA English. And I am here with another essay, that is Modern Essay 3rd, Whistling of Birds by D.H. Lawrence. I'll try my level best to make you understand the gist of this essay, what is the story about, and what are the main points or main features or main questions of that essay. So before moving forwards, I would just like to encourage you to read your essay yourself because this is very beautifully written. इसमें जो words का combination है और start से जो frost का effect animals पे, biolife पे, plants पे और then तमाम environment पे एंड देन इन कंट्रास्ट टू दैट किस तरह सफरिंग का जो है इन्वायरमेंट वो क्रिएट होता है और जो वर्ड्स एनालिसिस है और जो पिक्टोरल एविडेंस और पिक्टोरल रिप्रेजेंटेशन है इवेंट्स की और उन तमाम हालात की, दैट इज़ वेरी ब्यूटीफुल. और एक इंग्लिश लिटरेचर का स्टूडेंट होने के नाते यू शुड रीड इट, enjoy it, and if you like this video, subscribe the channel and share this video to your fellows. And kindly help this reach to BA students. So before wasting today's time, I'm gonna start this essay. Okay, that means whistling of birds. The title signifies that there is something typically related to birds and their whistle. Whistle of birds mean that is usually or in literature that is associated with suffering. कि जब बहार आती है तो हर तरफ रौनक बिखर जाती है, परिंदों की आवाज़ें आना शुरू हो जाती हैं. तो दैट इज़ क्वाइट सिम्बॉलिकली रिप्रेजेंटेटिव ऑफ सफरिंग्स. एंड देन इट इज़ रिटन बाय D.H. लॉरेंस. दैट इज़ अ क्वाइट एन इंटेलेक्चुअल पोइट, नॉवेलिस्ट एंड एसेइस्ट. ये बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का राइटर है इंग्लिश लिटरेचर के अंदर एंड इज़ यूजुअली नोन फॉर हिज exploitation with human nature as well as physical nature. physical nature के साथ जो उसकी love है, like animals के साथ, plants के साथ और जो nature scenery को appreciation है, that is very much known and famous. वो बहुत खूबसूरत अंदाज में जो है इस चैप्टर के अंदर भी नेचर को बयान करता है. लाइक उसकी डीपली स्टडी है, क्लोज ऑब्जर्वेशन है कि कॉमन मैन इस तरह उन चीज़ों को ऑब्जर्व करके प्रेजेंट नहीं कर सकता. सो ही हैज़ स्पेसिफिक लव फॉर नेचर एंड इफ़ यू वांट टू गिव रेफरेंस ऑफ हिज लव यू कैन कोट हिज अदर एसेज और हिज अदर पोएम्स. एज अ राइटर ही रोट इन हिज BA के कोर्स में ही है एक पोएम द स्नेक. वो इतना ब्यूटीफुली, एक स्नेक जो है हमारे लिए क्या है, अ सरपेंट है, अ पॉइजनस एनिमल है, बट फॉर D.H. लॉरेंस ही इंजॉयज हिज कंपनी, ही वांट टू वॉच हिम ब्रेथलेसली एंड ही गिव्स हिम द टाइटल ऑफ किंग और लॉर्ड. सो ही इज़ अ ग्रेट लवर एंड एडमायरर ऑफ नेचर इन एनी फॉर्म. और इन दिस ऐसे वी मूव फॉरवर्ड टू दैट ऐसे. इसमें सबसे पहले इफ़ यू वांट टू अंडरस्टैंड द स्टोरी, तो स्टोरी में वो सबसे पहले जो स्टार्ट लेता है फर्स्ट पैराग्राफ से, वो इफ़ेक्ट्स ऑफ विंटर ऑन द एनवायरनमेंट से बयान करता है कि लाइक द फ्रॉस्ट हेल्ड फॉर मेनी वीक्स अंटिल द बर्ड्स वर डाइंग रैपिडली. कि फ्रॉस्ट जो है, जो विंटर है, ऑटम है, उसके इतने डायर इफ़ेक्ट्स थे कि परिंदों ने मरना शुरू कर दिया था. एवरीथिंग वॉज विंटर स्ट्रिकन. हर तरफ जो है लैप विंग्स, डेड बॉडीज़ और कैरकैसेस ऑफ बर्ड्स नज़र आ रहे हैं. डेथ प्रीवेल्स एवरीवेयर, यानी कि हर तरफ जो है दैट वाज अनाउंसमेंट ऑफ डेथ. देन वो बहुत खूबसूरत इमेजेस यूज़ करते हुए सारी सीनरी को बयान करता है. एंड इन द वेरी नेक्स्ट पैराग्राफ ही सेज द वेदर वाज चेंज्ड एंड द न्यू वर्ल्ड वाज वेलकम बाय द बर्ड्स एंड ऑल द अदर लिविंग क्रीचर्स. और ये न्यू वर्ल्ड कौन सी थी? A world of life, a world of long living of earth and a world of suffering. यानी कि birds start cooing, especially dove जो है that is considered harbinger of suffering, message of hope. यहाँ पे फ़ौरन से वो optimism की तरफ आ जाता है कि suffering आती है, हर तरफ जो है दरख्त
और पौधे जो हैं वो फलना फूलना स्टार्ट कर देते हैं। परिंदे जो हैं अपने खूबसूरत सॉन्ग्स गाना शुरू हो जाते हैं और हर तरफ एक प्लेयर का सीन क्रिएट हो जाता है। एनवायरनमेंट जो है वो बहुत हैप्पी और बहुत प्लेयर हो जाता है। देन जो है वो कहता है कि इट इज़ वेरी सरप्राइजिंग, इट इज़ वेरी स्ट्रेंज कि जब एक फेज़ में हमने डेथ को देखा तो हमें लगा कि डेथ इज़ एवरीवेयर और यही बस है सब कुछ, बट नो, इन द नेक्स्ट मोमेंट, नेक्स्ट डे ऐसे सफरिंग हर तरफ आ गई। सफरिंग के गाने बजाना उन्हीं परिंदों ने शुरू कर दिए। शायद उनकी सारी फैमिली ख़त्म हो गई थी, लेकिन फिर भी उन्होंने स्लोली और ऑकवर्डली जो है गाने गाना शुरू कर दिए सफरिंग के। ये बहुत सरप्राइजिंग है, बहुत हैरान कुन है कि इसी तरह जो है इंसान और जो सारे लिविंग क्रीचर्स हैं वो नेचर के, यूनिवर्स के लॉ के साथ खुद को अबाइड बाय करते हैं कि जो कुछ नेचर में हो रहा है हमने उसके साथ ही चलना होता है। तो चॉइस जो है वो हमारी नहीं थी कि हम रुक जाते और अभी जो है मॉर्निंग करते, मातम करते, विंटर को ही पकड़ के रखते, बट नो, दैट वाज नॉट आवर चॉइस। वो बाय चॉइस ऐसा नहीं कर सकते थे, बल्कि उन्हें सफरिंग के साथ मूव अवे करना था, उन्हें नई ज़िंदगी के गीत गाने थे। इस तरफ वो बताता है कि लाइफ और डेथ कितने इनकम्पैटिबल हैं कि जब हमने डेथ को देखा तो हमें लगा कि ज़िंदगी का वजूद ही नहीं है, ज़िंदगी ख़त्म हो चुकी है। और जब ज़िंदगी ने डेथ से जन्म लिया, यानी उसी डेथ से जब फ्रॉस्ट स्टार्टेड मेल्टिंग, तो उसी से जब नई ज़िंदगी बनना शुरू हुई, नई ज़िंदगियाँ आना शुरू हुई, तो परिंदों ने वहीं से ज़िंदगी के गीत गाए, ऐसे गाए कि वी फॉरगॉट द डाइंग बर्ड्स और द डेड कैरकैसेस और द लैपविंग्स और द रिमेन्स ऑफ बर्ड्स। तो हमें सब कुछ भूल गया। फिर वो थोड़ा सा साइकोलॉजिकली रीट्रोस्पेक्टिव नॉलेज का जिक्र करता है कि ये जो इंसान के अंदर रीट्रोस्पेक्टिव नॉलेज होता है, यानी माजी को याद करने का नॉलेज होता है, ये इसको कितना इरिटेट करता है। ये इरिटेट ज़रूर करता है, लेकिन जब ये देखता है कि एवरीथिंग इज़ गोइंग टू चेंज एंड एवरीथिंग इज़ मूविंग विद द टाइड, तो उसको भी कन्विंस होना पड़ता है कि नाउ दैट इज़ टाइम टू से येस टू द कॉल ऑफ नेचर। कि नेचर की जो ट्रांजिशन है, नेचर के अंदर जो चेंजेस आ रहे हैं, उनके साथ ही चलना है, बिकॉज दिस इज़ द रियल जिस्ट ऑफ लाइफ, और यही असल ज़िंदगी है। देन हम देखते हैं कि वो बहुत ट्रांजिशन ऑफ नेचर का जिक्र करेगा, फिर कि कहेगा कि यहाँ पे तो बहुत अनट्रांसलेटेबल डिफरेंस है, इतना कॉन्फ्लिक्ट है लाइफ और डेथ में, सफरिंग और विंटर में, जीने और मरने में, कि इंसान को समझ ही नहीं आती और दूसरे लिविंग क्रीचर्स को कि व्हाट इज़ गोइंग ऑन, ये क्या हो रहा है, लाइक कि कुछ समझ नहीं आ रही है। देन वो एंड इस बात पे टेक्स्ट का कर देगा कि ये अनरीजनिंग माइग्रेशंस है फ्रॉम डेथ टू लाइफ, यानी कि ये एक माइग्रेशन हुई है डेथ से लाइफ की तरफ। ये थी सारी स्टोरी। अब हम चलते हैं कि हमारे इसमें थीमेटिक कंसर्न्स या एनालिटिकल पॉइंट्स, मेन पॉइंट्स, या हमें उसने मैसेज क्या दिया है, उसने जो खूबसूरत डिस्क्रिप्शन दी है इतनी ज़्यादा नेचर की, उससे उसका क्या मतलब था। द फर्स्ट पॉइंट इज़ द राइटर्स लव फॉर नेचर, ब्यूटिफुल डिस्क्रिप्शन ऑफ सफरिंग अलॉन्ग विद द डीप एनालिसिस ऑफ विंटर। हमारे लिए जो यूजुअली विंटर है वो एक डेथ का सीज़न ही समझा जाता है, और ऑटम का, क्योंकि यूरोप और वेस्ट में इतनी सख्त फ्रॉस्ट होती है कि एवरीथिंग गोज़ डेड, कि हर जगह जो है वो मौत ही मौत नज़र आती है। ऐसा ही होता है, बर्ड्स जो हैं, जो लिविंग क्रीचर्स हैं, जो एनवायरमेंटल और बायोलॉजिकल जो लाइफ है, दैट स्टार्ट्स डाइंग। तो ये इफ़ेक्ट्स वो बहुत खूबसूरत अंदाज में बयान करता है, उसके लिए डिफरेंट इमेजेस को एम्प्लॉय करता है और एक खूबसूरत सा कंपेयर, कंट्रास्ट हमारे सामने बयान करता है लाइफ और डेथ का, सफरिंग और विंटर के थ्रू। Then obviously when he has attachment with the nature, when he has love or association with the nature, तो तभी उसके वो बैड और गुड एस्पेक्ट्स को बयान कर सकेगा। वो बैड एस्पेक्ट्स को बयान करता है इन द फर्स्ट पैराग्राफ, बट विद दिस वो बयान करता है कि यहीं से नई लाइफ जन्म लेती है, यहीं से न्यू लाइफ स्टार्ट होती है, और जब न्यू लाइफ स्टार्ट हो जाती है तो हम वी जस्ट फॉरगेट कि कल जो था वो एक नाइटमेयर था, एक ड्रीम था, या क्या था, हम उस चीज़ को भूल जाते हैं। यहाँ एक स्ट्रॉन्ग ऑप्टिमिज्म वो बयान करता है, जैसे हमारे पास जो है बहुत से इंग्लिश लिटरेचर के अंदर जो राइटर हैं वो बयान करते हैं विंटर को, सफरिंग को,
एक पोइम है ओ टू द वेस्ट विंड में जैसे हमारे पास राइटर टी.एस. एलियट बयान करता है कि इफ़ विंटर कम्स कैन स्प्रिंग बी फॉर बिहाइंड। तो यहाँ पे भी वही कॉन्सेप्ट है कि अगर विंटर आई है, फ्रॉस्ट आई है, डेड बॉडीज़ हैं, नो मैटर, अगले ही लम्हे जो है वो ज़िंदगी जन्म लेना शुरू हो जाती है। ऐसी डेथ से सपरिंग आ जाती है, हर तरफ बहार है, फूल खिलना शुरू हो गए हैं और परिंदों ने गीत गाना शुरू कर दिए हैं। देन द सेकेंड पॉइंट, दैट इज़ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट ऑफ दैट चैप्टर, और इसी पे यूजुअली क्वेश्चन जो है वो बेस किया होता है हर दफ़े एग्जाम्स में। इनकम्पैटिबिलिटी ऑफ लाइफ। इनकम्पैटिबल होने का मतलब होता है गैर मुताबिकत होना, मुताबिकत ना पैदा कर सकना, ऑफ लाइफ विद डेथ, ज़िंदगी की मौत के साथ इनकम्पैटिबिलिटी को बयान किया गया है। देन कंपेयर एंड कंट्रास्ट का वर्ड आप इसके लिए यूज़ कर सकते हैं। और फिर ये ब्यूटीफुल कंपेयर एंड कंट्रास्ट का अगर आता है तो आई हैव मेड द टेबल फॉर यू टू अंडरस्टैंड, बट इफ़ यू आर राइटिंग इन योर पेपर तो आपको पैराग्राफिंग की सेंस में लिखना होता है कि पहला पैराग्राफ आप बयान करें विंटर या डेथ का, और सेकंड पैराग्राफ में वाइल ऑन द अदर हैंड इन कंट्रास्ट टू दिस सफरिंग और लाइफ को बयान करते जाएं। इस तरह साइड बाय साइड इन पैराग्राफ एक्सप्लेन करना है। जैसे वो इमेजेस क्या यूज़ करता है, रैग्ड रिमेन्स ऑफ बर्ड्स, ब्लडी क्लोक्स ऑफ बर्ड्स, यानी कि हर तरफ हमें जो है वो स्पेसिफिकली ही वॉन्ट्स टू गिव द पिक्चर ऑफ डेथ, दैट डेथ प्रीवेल्स एवरीवेयर, कि हर तरफ जो है वो डेथ ही डेथ नज़र आ रही है। बट ऑन द अदर हैंड व्हेन ही शोज के नाउ न्यू ऑर्डर इज बीइंग एम्प्लॉयड इनटू यूनिवर्स, नया जो है जिंदगी जन्म ले रही है, तो कैसे खूबसूरत वे में वो बयान करता है कि लिटिल ग्लीम्स ऑफ सनशाइन, द डव्स बिगेन टू कू, फख्ताओं ने बोलना शुरू कर दिया है। देन ऑन द वन हैंड ही से हेवी साइलेंस ऑफ फ्रॉस्ट, carcasses ऑफ बर्ड्स, remains ऑफ विंग्स, ruins ऑफ लाइफ। Then on the other hand he says silvery sounds of birds, sudden transition into a new world of suffering, silver bugles। अब यहाँ पे सॉन्ग्स हैं, ऑप्टिमिज्म है, लाइफ है, होप है, प्लेयर है, एक नई ज़िंदगी के गीत हैं और नई खुशियाँ हैं। फिर हम विंटर या डेथ का जो सीन है उसमें देखते हैं कि चोक्ड, किल्ड एंड विंटर मोटिफाइड डेथ, अर्थ, यानी कि ज़मीन का या जो इन्वायरमेंट का हाल है वो विंटर स्टन हो चुकी है, यानी उस पर इतना गहरा असर है कि आप कहीं भी साइन ऑफ लाइफ नहीं देखते हैं। व्हेन देयर इज़ डेथ, व्हेन देयर इज़ विंटर, देयर इज़ नो लाइफ। और यही इनकम्पैटिबिलिटी है कि ये दोनों पोल्स अपार्ट हैं, ये दे कांट मीट ईच अदर। अगर एक है तो आप दूसरे को एब्सेंट देखेंगे, अगर दूसरा है तो आप फर्स्ट वन को एब्सेंट देखेंगे। इसी तरह जब यहाँ पे ज़मीन जो है totally dead है, everything is dead, but on the other hand if you say a new order addressing the new regime, कि नया ऑर्डर जो है, नई अरेंजमेंट जो है वो ज़िंदगी में आ रही है, एक नए खिते की, एक नए इलाके की जो तर्जमानी कर रही है। एंड हियर यू सी नो साइन ऑफ विंटर, यू सी नो साइन ऑफ डेथ, एवरीथिंग इज़ चेंज्ड एंड दिस चेंज इज़ द लॉ ऑफ नेचर। और यही नेचर की खूबसूरती है कि नथिंग रिमेन्स परमानेंट। There are untranslatable differences to show the incompatibility of life with death, and then change, transition is the law of nature. This not human choice. वो इतना खूबसूरत वे में बयान करता है कि जब ये सारा कुछ हो रहा होता है, this is not in human hand, this is not in man's hand to stop the winter or to stop the suffering. कि इंसान के हाथ में नहीं होता कि वो सफरिंग के फिनोमेना को अपने लिए रोक के रखे, इस खूबसूरत सीनरी को हमेशा के लिए परमानेंट कर ले, या फिर विंटर से जान छुड़ा ले, ऐसा नहीं हो सकता। सो वन हैव टू मूव विद द टाइड और वन हैव टू गो विद द चेंजेस। दिस इज़ बेसिकली सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन ऑफ लाइफ एंड डेथ, क्योंकि अलामती तौर पे वो पेश करता है डेथ को और लाइफ को सफरिंग और विंटर के थ्रू, और फिर डिफरेंट जो इमेजेस यूज़ किए हैं वो उसकी एक्सप्लेनेशन या इलस्ट्रेशन में यूज़ करता है। देन जो बहुत ज़बरदस्त मैसेज देता है कि एक तो चेंजेस द लॉ ऑफ नेचर, ट्रांजिशन इज़ बाउंड टू कम, नथिंग रिमेन्स सेम। और यही वाला सेम जो है मैसेज, सेम जो थीमेटिक कंसर्न है, यू हैव ऑल्सो आई हैव ऑल्सो गिवन इन द प्रीवियस चैप्टर दैट वाज I don't forget, but yes, that was Eclipse. In the Eclipse, Virginia Woolf in the end also says that
कि हमें नहीं पता कि कौन सा कलर जो है वो परमानेंट है, कि हम नहीं जानते कि एक टाइम पे अगर एक कलर है तो इन द नेक्स्ट मोमेंट दैट विल बी ब्लोन आउट. तो सेम मैसेज और सेम थीम इज प्रेजेंटेड इन दिस वेरी एसे कि ट्रांजिशन इज द लॉ ऑफ नेचर एंड नथिंग इज परमानेंट. देन incompatibility of life with death, and this was all that I have given you the analysis. So I hope you will all like it, you will understand it. If you like and enjoyed the video, or if this video added to your knowledge or helped you in your exams or in your studies, subscribe, like and share with other students, because this is free of cost. And like if this is lockdown season is going on, so एक मुश्किल टाइम है, तो इसमें इन एफर्ट्स को आपने बजाय इसके कि ये वेस्ट चली जाएं, आपने दूसरे स्टूडेंट्स तक पहुंचाना है, बीए के स्टूडेंट्स तक, ताकि वो भी इससे फ़ायदा